सिंभा शेर अपने बेटे हीरा के साथ रहता था, सिंभा शेर अपने बेटे से बहुत प्यार करता था, एक रोज उस जंगल में एक बाग हाया, और उसकी नजर हीरा पर पड़ी, जो की उस वक्त अकेला खड़ा था, उसका देख बाग ने उस पर हमला कर दिया, और उसे खा इधर जब काफी देर होने पर हीरा घर वापस नहीं आया, तो शेर उसे ढूंडने गया पर हीरा उसे नहीं मिला, ऐसे ही काफी दिन बीत गये, अब बेटे की जुदाई ने शेर को अंदर से तोड़ दिया था, वो अपनी गुफा में ही रहता, उधर बाग जानवरों का श खौन खौल गया, और वो उस बाग की तलाश करने लगा, बाग अपनी दावत उड़ा रहा था, शेर को देख वो वहाँ से भागने लगा, पर शेर ने उसका पीशा किया और उसे मार डाला